नमस्कार दोस्तों, मैं टेक राइडर एमबी आप लोगों के लिए एक और नया अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ, जो कि है वेगा का हेलमेट, जो कि मैंने कुछ दिन पहले फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। आज मेरे घर पे डिलीवर हुआ है, तो मैं आप लोगों से इसका अनबॉक्सिंग और इसका रिव्यू शेयर करना चाहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये है फ्लिपकार्ट का पैकेज। हेलमेट का पैकेज बहुत ही बेकार तरीके से इसे पैक किया हुआ है पूरा। मुझे तो लग रहा है ऑलरेडी ये खुला हुआ है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं क्या क्या है। तो देखिए आप इसका अंदर बहुत ही बेकार तरीके से ये पैक था। इसका पूरा ये बॉक्स खुल चुका है ऑलरेडी अंदर में। इसे रखते हैं साइड पे। तो ये है वेगा का हेलमेट। देखिए ये पैकेट, तो ये है दोस्तों वेगा का राइकर डीबी बोल्डर हेलमेट। बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी है इसका, ISI मार्क के साथ है। पीछे दो एयर पास होने के लिए वेंटिलेशन है, ऊपर की तरफ है और आगे की तरफ है। ये डबल वाइजर है इसमें, एक और ये नीचे की तरफ। अंदर का कुशनिंग देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है ये। रिमूवेबल नहीं है ये, बट बहुत अच्छा है। तो मैं इसे पहन के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है वेगा का राइकर बोल्डर हेलमेट, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से 1665 रुपीज़ में परचेस किया है। अगर आपको इसे परचेस करना है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, आप आसानी से इसे परचेस कर सकते हैं। तो ये मुझे कम दाम में बहुत ही अच्छा हेलमेट लगा, डबल वाइजर के साथ। और यहाँ पे आप स्पेस देख सकते हैं, यहाँ आसानी से आप अपना एक्शन कैमरा माउंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस हेलमेट के बारे में और भी कुछ जानना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, और इस वीडियो के बारे में कुछ सजेशन देना है तो उसके बारे में भी कमेंट कीजिए। तो थैंक यू वेरी मच।